Hello and welcome to the Nilescombe channel, where I post gameplay videos. This time I am starting a new game, Red Dead Redemption 2. Yes guys, it's Red Dead Redemption 2. It's an action adventure open world game set in the year 1899. This game is huge and take up to 116 GB of space. It's really huge guys. It's made by Rockstar Games, same company जिसने Grand Theft Auto बनाई है. It's one of the expensive video games ever made. So, what is the story? Basically, this game revolves around exploits of Arthur Morgan, an outlaw and member of Vanderlinde gang, named after gang leader Dutch Vanderlinde. They must deal with the decline of the Wild West while attempting to survive against government forces, rival gangs and other adversaries. Gameplay elements include shootouts, robberies, hunting, horseback riding, interacting with NPCs and maintaining the character honor rating through moral choices and deeds. Moral choices are very important. At the start of the game, the gang is on the run through the snowy mountains after doing a failed heist in the town of Blackwater. They are looking for a place to wait out the storm. Some gang members are missed or badly hurt. Arthur Morgan is more experienced and right hand of the gang leader. That's it guys, it's time to dive into the world of the Red Dead Redemption 2. Let's see what adventures Arthur Morgan and the Vanderlinde gang has in store for us. Here we go! So guys, मैं तो बहुत excited हूँ ये game खेलने के लिए. घोड़े की सवारी, cowboy actions, hunting. आहा हा, मजा ही आ जाएगा ये गेम खेलने में. डियर दिखा रहे हैं अभी से, कह रहे हैं अभी से शुरू हो जाए भाई तो. और ये स्नोई माउंटेन्स, अरे वाह, ग्राफिक्स तो बहुत ही बढ़िया है इस गेम के. बहुत ही मजा आएगा खेलने में इस गेम को. बाय 1899 द एज ऑफ आउटलॉज एंड गनस्लिंगर्स वॉज एट द एंड. ओके ठीक है. America was becoming the land of laws. अच्छा जी, law ज़्यादा prevail कर रहा था America में अब. Even the West had mostly been tamed. ओ बेटे, मतलब ये सब gangs का downfall दिखाया है इस game में कि कैसे वो survive करेंगे. A few gangs still roamed, but they were being hunted down and destroyed. अरे भाई, मतलब भाई बहुत ही गजब मजा आने वाला है हमको. सर्वाइवल गेम है ये, बहुत ही ज्यादा जबरदस्त मजा आएगा. Rockstar Games presents. Here we go guys, here we go. Red Dead Redemption 2. Oh-ho-ho-ho-ho. स्नोई, ये पूरा गैंग जा रहा है. पहले कार्ट्स होते थे चलने के लिए. विल हैव टू स्टॉप समवेयर. ये डच होगा Vanderlinde गैंग का हेड. I'm just hoping the law got as lost as we did. There! Arthur! Any luck? Arthur! Any luck? I found a place where we can get ये है हमारा मेन बंदा आर्थर. बहुत ही एक्सपीरियंस बंदा है, राइट हैंड है ये इस गैंग का. An old mining town. Old mining town abandoned. It ain't far. चलो यार, जगह तो मिल गई इन्हें. काफी लोग हैं इनके ग्रुप में. चैप्टर वन, कॉल्टर. हेलो
Bring him in here. इनके ग्रुप का एक मेंबर बहुत ही ज्यादा जख्मी है, जो फेल्ड रॉबरी की थी उसी में इंजर हो गया लगता है। बच्चे भी हैं यार इनके ग्रुप में, लेडीज भी हैं। Get that fire lit quick. Miss Jones, bring in whatever blankets we have. Mr. Pearson, see what we've got in terms of food. Davy's dead. Davy's dead. Nothing more you could have done. What are we gonna do? We need supplies. Well, first of all, इनका ग्रुप का मेंबर मर गया। You were gonna get yourself warm. Now I sent John and Mike scouting out ahead. Arthur and I, we're gonna ride out, see if we can find one of them. Miss, just for a short bit. And I don't see what other choice we have. ये डच मुझे बंदा सही लग रहा है। Listen to me, Ollie, for a moment. अपने गैंग की काफी केयर कर रहा है ये। A bad couple of days. I loved Davy, Jenny, Sean, Mac. They may be okay. We don't know. But we lost some folks. Now, if I could throw myself in the ground in their stead, I'd do it gladly. But काफी सीरियस गेम है यार ये, बहुत ही मजा आएगा। Some food. Everybody, we're safe now. और काफी स्लो भी लग रही है। Following us through a storm like this one. And by the time they get here, well, we're gonna be long gone. We've been through worse than this before. Mr. Pearson, Miss Grimshaw, I need you to turn this place into a camp. We may be here for a few days. Now, all of you, get yourselves warm. Stay strong. Stay with me. We ain't done yet. Great speech, man. Great speech. All right. एक लीडर की स्पीच थी ये। अब ये दोनों जा रहे हैं बाहर ढूंढने के लिए कुछ सप्लाईज वगैरह। ऑन दैट बोट, ओके, वी मिस्ड यू, दैट्स व्हाट हैपेंड। मतलब भाई कुछ गड़बड़ हुआ था उस बोट पे। Hey, you need horses? Oh yeah. Hey, Mr. Smith, get yourself indoors. You need to rest that hand. काफी केयर करता है डच अपने गैंग के लिए, और आर्थर है उसका राइट हैंड मैन। यूज एल टू फॉलो, ओके, होल्ड एक्स टू मैच विद स्पीड विद डच। चलो भाई अब हम जा रहे हैं स्नोई माउंटेन्स में, चारों तरफ स्नो ही स्नो है। हमारी घोड़े की टांगे भी नहीं दिख रही हैं, सारी बर्फ के अंदर हैं। एक हाथ में लैंप लेकर के जा रहे हैं हम। इतने अंधेरे में तूफान, बर्फीला तूफान चल रहा है। प्रेस एक्स टू राइड फास्टर, ओके। जबरदस्त यार, क्या ग्राफिक्स है गेम के, आई जस्ट लव इट। यूज R1 टू स्लो डाउन हॉर्स, ओके। Can't believe we lost Davy too. Davy भी चला गया इनका। तो जो ब्लैक वाटर में इन लोगों ने फेल्ड हाइस्ट करी थी, उसी में इनके गैंग मेंबर्स लॉस्ट हो गए हैं, या तो फिर बैडली हर्ट हो गए हैं। उन्हीं की बात चल रही है यहाँ पर। बचते बचाते ये लोग पहुंचे हैं एक ओल्ड माइनिंग टाउन में। इन्हें कौन मिल गया? Who's there? Micah. Micah है। Found anything? Okay. I think so. Found a little homestead down that way. ये इनका एक और मेंबर है। Anyone home? Sure.
place is blazing with light and noise. एक जगह है वहाँ पर पार्टी चल रही है, ये कह रहा है काफी सारे लोग हैं वहाँ पर। वहाँ चल के देखते हैं कि क्या हो रहा है। अरे वाह, ये भी उन मेंबर्स के बारे में पूछ रहा है, डेवी और लिटिल जेनी। एक छोटी सी बच्ची भी थी, वो भी सरवाइव नहीं कर पाई ये ठंड को। चलो अब ये लोग तीन लोग हो गए हैं। जॉन के बारे में पूछ रहे हैं, जॉन भी एक मेंबर है। Once the storm came in, किसी ने जॉन को नहीं देखा। मैक एंड शॉन भी हैं। काफी सारे लोग हैं जो ग्रुप से अलग हो गए हैं। टॉक टू माइका। चलो पूछते हैं इससे। यू रन इन टू एनीबडी एल्स? कह रहा है भाई हम ही पागल हैं यहाँ पर, और कोई नहीं है। It's all gonna work out, Morgan. We lost a few folks, but that's just how it goes sometimes. Okay. सबको पता है कोई कुछ नहीं कर सकता। Gentlemen, it's just up ahead. एक तो फेल्ड हाइस्ट है, ऊपर से ये लोग तूफान में फंस गए। ये रही वो जगह, दिख भी नहीं रही है इतनी दूर से। अरे ये पहाड़ से कूद के जाना है क्या? मैं ये घोड़ा नीचे ही चला गया था। चलो अब हम चल रहे हैं, देखते हैं हमको वहाँ पे क्या मिलता है। हेल्थ इज डिस्प्लेड इन द लोअर लेफ्ट कॉर्नर। ओके ठीक है, अभी तो काफ़ी हेल्थ है हमारी। द आउटर बार शोज योर रिमेनिंग हेल्थ, द लेवल ऑफ योर इनर कोर इन्फ्लुएंसेस हाउ क्विकली योर हेल्थ रिफिल्स। ओके चलो भाई, घोड़ों को यहाँ रेस्ट करने के लिए जगह दे दो, हिच कर दो अपने घोड़ों को। Let me do the talking. We don't want to scare these folks. और डच को फॉलो करो। कितनी बर्फ है यार, पूरे पैर जा रहे हैं इनके बर्फ के अंदर। You two, get yourself out of sight. आउट ऑफ साइट। अच्छा, इन दोनों को छुपने के लिए कह रहा है डच। कह रहा है मैं अकेला ही बात करूंगा, तुम लोग छुप जाओ। माइका तू भाई वैगन के पीछे छुप जा, और डच तू शेड में जाके छुप जा। चलो भाई, डच नहीं, आर्थर, आर्थर तू शेड में जाके छुप जा। चलो आर्थर आ गया, ये हमारा डच जो है वो चला गया वहां पर। क्या कह रहा है वो? Hello? Shut up, Billy. Excuse me. Hello? Oh, hello, friend. What you want? I am very sorry to disturb you. My friends and I, well, we got into some trouble up the way, lost in the storm. Use R to move the camera and check on Micah. We can't help you, mister. ये तो वैगन के पीछे छुपा हुआ है। ये रहा माइका। There's a corpse right here. No, I just Arthur, there's a body in the wagon. I hear you. Just अरे इन्हें लाशें मिल गई यार इसके यहाँ पर। ये लोग तो लाशें, वैगन में लाश है। अब टच को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा हमें। गन निकाल लेते हैं हम फटाफट। ये शुरू कर दी हमने फाइट। भागो यहां से। मरी नहीं रहे यार ये तो। हेडशॉट मारना पड़ेगा लगता है अब। रेड थ्रेट इंडिकेटर ऑन द एज ऑफ द रडार शोज द डायरेक्शन ऑफ द डिस्टेंट एनिमी। वो सामने दिख रहे हैं, बहुत दूर है वो।
एक बंदा, अरे ये आ रहा है यहाँ से, मरते ही नहीं है यार, ये हेडशॉट में मर रहे हैं सिर्फ। वो भाग रहा है, हमें उसके पीछे भागना पड़ेगा। वो भाग गया, चलो सही है। ओड्रिस्कल बॉयज, दूसरा ग्रुप है कोई, ओड्रिस्कल लगता है, उसी के बंदे थे ये सारे के सारे। चलो अब हम डच के साथ चलते हैं अंदर कैबिन में, देखते हैं वहां क्या हो रहा है। फूड, मेडिसिन, एंड विस्की, यहाँ पे जो भी मिले हमको ले लेना है। बेसिकली ये अच्छा फीचर है, हमको फूड रखना पड़ेगा अपने आप को, अपनी हेल्थ को रिगेन करने के लिए, अपने आप को फिट रखने के लिए। स्वीट कॉर्न्स मिल गए हमें, इनके ग्रुप का लीडर का नाम है कॉल्म ओड्रिस्कल, जिसके बंदे थे यहाँ पर पार्टी कर रहे थे, जो उसके सर पे भी बहुत बड़ा इनाम है और डच के सर पे भी बहुत बड़ा इनाम है। योर हेल्थ को ड्रेन्स ओवर टाइम एंड नाउ इट्स एम्प्टी, वाइल एम्प्टी यू विल एक्सपीरियंस नेगेटिव इफेक्ट्स। तो सबसे पहले खा लेते हैं हम, हेल्थ को रिस्टोर करना पड़ेगा हमें अपने हेल्थ कोर को। नेगेटिव इफेक्ट्स क्या होंगे वो हमें देखने पड़ेंगे, क्या होते हैं नेगेटिव इफेक्ट्स। डिफरेंट आइटम्स हैव डिफरेंट इफेक्ट्स, ईटिंग फूड विल रिफिल योर हेल्थ कोर। ओके, place is dry and warm, we could maybe move the women and Jack, okay. यहाँ पे शिफ्ट करने की बात कर रहा है आर्थर। काफी कुछ मिल गया हमको खाने के लिए यहाँ पर, अभी हमने ये सेक्शन तो देखा नहीं है, ये सेक्शन भी देख लेते हैं हम। ओट केक्स मिल गए हैं हमें, 1899 में ओट्स होते थे क्या? एक फोटोग्राफ्स है यहाँ पर, अच्छा जी, ओके, एक ब्राइड और ग्रूम की फोटोग्राफ है यहाँ पर। मीट मी आउट हियर व्हेन यू आर डन, ओके। जेक एंड सैडी वेडिंग सितंबर 1896, ये उन लोगों का घर है जो यहाँ रहते थे, जिन्हें ओड्रिस्कल बॉयज ने मार दिया, पता नहीं क्या किया। और भी कुछ है यहाँ पर तो देख लेते हैं हम। ज्वेलरी मिली है हमें, गोल्ड जॉइंटेड ब्रेसलेट, ज्वेलरी भी मिल गई। यहाँ तो कुछ नहीं है बाकी, हमारा कैरेक्टर बहुत स्लो मूव करता है यार, भागता नहीं है अब। चलो ऊपर एटिक में देखते हैं यहाँ क्या है। अरे भाई, रिवॉल्वर की कार्टेजेस मिल गई हमको और फूड मिल गया, सही है, बहुत ज़्यादा सप्लाईज मिल गई हमको वापस ले जाने के लिए यहाँ से। डच बुला रहा है हमें, अब हमारे पास यहाँ पे तो कुछ रहने का फायदा नहीं है, हमने सारा कुछ तो सर्च कर लिया है यहाँ पर। चलो चलते हैं अब हम बाहर डच के पास, क्या कहता है सुनते हैं। Micah, Arthur, keep looking for stuff. Keep looking for stuff. Arthur, go see if there's anything in that barn. Micah, बार्न में जाके देखते हैं, पहले हम यहाँ देख लेते हैं। Sure. यहाँ कुछ है क्या? यहाँ तो कुछ भी नहीं है। अब चलते हैं बार्न में। करंट ऑब्जेक्टिव अगेन, ओके। हम अपने कंपास को भी एक्सपैंड कर सकते हैं, एक्सपैंड करके थोड़ा और एरिया कवर करता है ये।
और रेगुलर मोड में थोड़ा कम एरिया कवर करता है। हम रेगुलर में ही रखते हैं इसको, ऑफ कर देंगे तो बहुत ही छोटा हो जाता है। ओके, तो रेगुलर में ही रखते हैं हम इसे। इन्वेस्टिगेट द बार्न। ओके ठीक है, और भाई ये कौन कूद गया यहाँ से? I'm gonna break your neck. चल भाई इसको पेल देते हैं फटाफट। क्या जबरदस्त फाइटिंग है यार, कितने घूसम पे घूसम मार दिए उसको। अरे भाई जबरदस्त, ओल्ड रिस्कल का बॉयज है ये। चल बता बे, जल्दी बता, ये ले। Old mining camp southwest of here. What are you bastards doing? Why are you up here? We're fixing to rob some train. Achcha. Blow some tracks. Achcha ji. Well, I would say it looks like you have this. बुद्धि पकड़ रखी है इसकी हमने. I don't care. But bring that horse when you're done. चल भाई, डच तो चला गया, डच कर रहा है, तुझे जो करना है कर ले इसके साथ। मार देंगे ऐसे हम? नहीं नहीं, छोड़ देते हैं यार, छोड़ देते हैं, छोड़ देते हैं। हमारा मॉरल चॉइसेस ही हमको इस गेम में अच्छा करेंगी। चल भाग यहाँ से, गन उठा देते हैं अब हम अपनी। L2 to focus on the horse. Calm the horse. Okay, horse को approach करते हैं अब हम। लड़ाई बड़ाई होने से घोड़ा भी गुस्से में आ गया है, थोड़ा नर्वस हो गया घोड़ा। चलो भाई पैट कर देते हैं इसको। Horse binding achieved. Okay. Continue to bond with your horse, increase in trust in you and improves its attributes. Okay, ये time time पे हमको करते रहना पड़ेगा। Lead the horse to the hitching post. You let him go, huh? Saw the little bastard scurrying off. Yeah, figured he won't get far in this anyway. चलो भाई, Dutch भी वही कह रहा है, भाई तूने उस बंदे को छोड़ दिया, ये घोड़ा बहुत अच्छा है। You need to hitch him. सही है, सही है। अंदर से कुछ आवाज आ रही है यार, चलो चल के देखते हैं अंदर से क्या हो रहा है। अरे ये लेडी कहाँ से आ गई? ये माइका तो उसके पीछे पड़ गया। आग लगा दी माइका ने, लैंप को फोड़ दिया घर के अंदर। भाई Come on, it'll be okay. We need to get out of here and quick. Come on. Oh, घर तो पूरा ही तबाह हो गया है। अच्छा हुआ हमने लेडी को बचा लिया इस घर में से। Three days ago. इसके हस्बैंड को मार दिया उन्होंने। और ये छुपी हुई थी अंदर। You are safe now. Can't stay here. Come with us. Arthur. Yes. It's okay. अच्छे बंदे हैं यार ये, अच्छा गैंग है। टच भी अच्छा बंदा है, आर्थर भी अच्छा बंदा है। आर्थर कह रहा है हम बुरे हैं, लेकिन उतने भी बुरे नहीं है अब। सही। They keep you safe until you figure out. Okay. Miss. सही, जबरदस्त। एडलर नाम है इस बंदी का, सेडी एडलर। हमने सेडी नाम पढ़ा था ना, इसकी शादी हुई थी उस बंदे के साथ अंदर। इसके हस्बैंड को तो मार दिया इन लोगों ने, और ये छुप गई थी घर के अंदर, इसलिए बच गई है।
जबरदस्त। क्या फर्स्ट एपिसोड है ये, कितना सीरियस है, कितना स्लो, मजा ही आ गया यार। वो फाइटिंग सीक्वेंस तो बहुत ही जबरदस्त थी। चलो भाई अपने वापस गैंग में चलते हैं। अब हम आ गए हम लोग। माइका फाउंड ए होमस्टेड, वी वर्न द फर्स्ट। कॉम और ड्रिस्कल एंड हिज स्कम, दे बीट अस टू इट। ओके, सम ऑफ देम देयर, बट देयर इज मोर अबाउट अपेरेंटली स्काउटिंग द ट्रेन। थैंक यू। That's the last thing we need right now, Dutch. Well, it is what it is. But we found some supplies, some blankets, a little bit of blankets, food, and this and little bit of food. Mrs. Adler, Miss Tilly, Miss Carr. और ये लड़की मिल गई इन्हें। Give her a drink or something. चलो भाई। And Mrs. Adler, it's gonna be okay. सही। You're safe now. They turned her into a widow. Animals. I need some rest. I haven't slept in three days. अरे भाई, तीन दिन से ये बंदा सोया नहीं है। चलो सोते हैं। Thank you, Miss Grimshaw. Mr. Bell, you're with the fellas over there. What? How come Arthur gets a room and I get a bunk bed next to Bill Williamson and a bunch of darkies? अब तो इसी के लायक है माइका। चल भाग यहाँ से। जबरदस्त, मजा ही आ गया इसको खेल के। सुबह हो गई है अब। एंटर परस्यूड बाय ए मेमोरी। He's been seen in days. Weather ain't let up. He's strong and he's smart. किसकी बात हो रही है यहाँ पर? Hello, Arthur. Abigail. Arthur, how you doing? Just fine, Abigail. And you? I need you to... I'm sorry to ask, but... It's little John. He's got... John के बारे में बात हो रही है यहाँ पर। He ain't been seen in two days. Your John will be fine. I mean, he may be as dumb as rocks and as dull as rusted iron, but that ain't changing because he got caught in some snowstorm. Please go take a look. Snowstorm में caught हो गया है वो। Yes. किसी को पता नहीं कहाँ पर है वो। Ride out with Arthur. Have you? Take a look for John. You're the two best fit men we've got. Now? We're pretty worried about him. I know. The situation were reversed. He looked for me. Sahi. Thank you. Chalo bhai, ab hum John ko dhoondne ja rahe hain. Last I know, John was headed up the river. Headed up the river, okay? For all we know. He kept riding north and never looked back. He wouldn't leave. Not like that. Not like that. Wouldn't be the first time. Arthur bahut hi casual le raha hai. Keh raha hai ye pehli baar nahi hai John gayab hua hai. गायब होता रहता है जॉन। क्या सीन है यार, बर्फीली तूफान में घोड़े पे सवार होके जा रहे हैं दो लोग। आहा, एक मेंबर को ढूंढने। चलो भाई, इसे कहीं से स्मोक दिख गया, वहां पे चल पड़े हैं ये चेक करने के लिए। Seems somebody left. अच्छा, जॉन को ढूंढ रहे हैं इस बर्फीले तूफान में। That way. Sure, well, come on there. चलो भाई, रास्ता मिल गया है हैवियर को। There's some tracks leading to the river. Follow हैवियर. Yeah. सही. ज़्यादा देर नहीं हुआ है जिसने भी ये स्मोक जलाई है, कुछ घंटे ही हुए हैं। Horse health is displayed in the lower left corner. Your horse should collapse if its health bar fully depletes. अच्छा, ये दिखा रहा है हमको। Horse stamina is displayed in the lower left corner. Stamina drains when your horse gallops or jumps. तो ज़्यादा तेज भगाएंगे तो उसका ज़्यादा stamina use होता है। यार ये सब भी फंडे दिए हैं इन लोगों ने यार।
No, Pinkerton. Your horse will not gallop and its stamina is empty. Raining slowing bullets. Down will allow your horse to regain stamina. Chalo, sahi hai, bhai. अपने आप कुछ तो होता है इस गेम में. सब कुछ खाने पीने पे ही रखेंगे तो बहुत ही डिफिकल्ट हो जाएगी ये गेम हमारे लिए. टू चेंज कैमरा डिस्टेंस एंड पर्सपेक्टिव प्रेस. ओके ठीक है. डच की बात चल रही है यहाँ पर. क्या पहाड़ियों में जा रहे हैं भाई ये घूमते घामते. ट्रैक्स को फॉलो कर रहे हैं ये. डेवी को शॉट. अच्छा डेवी शॉट हो गया था. जो बंदा मर गया है वो शॉट हो गया था. अब मैक और शॉन का पता नहीं वो लोग कहाँ हैं. अलग हो गए थे ये लोग. टू एक्टिवेट सिनेमैटिक कैमरा. अच्छा सिनेमैटिक कैमरा ऐसा है भाई. अरे जबरदस्त. ऑटोमेटिकली फॉलो रोड्स एंड अदर पाथ्स. अच्छा होल्ड एक्स सिनेमैटिक कैमरा प्लस R3. ओके सिनेमैटिक कैमरा में अपने आप ये ट्रैवल करेगा. ऑटोमेटिक रोड और पाथ ले लेगा ये. और हम सिनेमैटिक कैमरा को चेंज करेंगे तो फिर हमारा जो है ये नॉर्मल मोड में आ जाएगा. अरे बड़ा अच्छा फीचर दिया इन्होंने ये सिनेमैटिक कैमरा का. बिल्कुल फोकस कर देता है ये. अब हम आ गए पहाड़ियों के ऊपर. ढूंढ रहे हैं यहाँ पर जॉन को. जॉन कहाँ है तू भाई. कहाँ जाके फंस गया है. Let's push a little bit. Maybe we'll pick up a trail. Javier को पता है रास्ते यार. बहुत ऊपर आ गए हम लोग यार. बर्फीली पहाड़ियों पे आ गए हम लोग. फ्रेश बर्फ गिरी है यहाँ पर. John was riding that horse when we left Blackwater. John was riding that horse. Let's see if he can hear us. अच्छा जी. ये John का घोड़ा यहाँ मरा पड़ा हुआ है. Come on. कहीं से आवाज आ रही है. ऊपर से आवाज आ रही है. चलो ऊपर चल के देखते हैं फटाफट. Hello, over here. Okay. It's coming from up ahead. अरे जॉन की आवाज लग रही है यार ये मुझे. You can only carry one sidearm at the time. हमें वेपन लेके जाना पड़ेगा. अब हम चूज करते हैं हमको शॉटगन चाहिए या फिर हमको पिस्टल चाहिए. ओके शॉटगन ले लेते हैं. शॉटगन का डैमेज काफ़ी है. पिस्टल का डैमेज काफ़ी कम है. ठीक है पता नहीं क्या क्या मिलेगा वहाँ पर हमें. ये रेडी हो गए हम. घोड़ों को यहीं छोड़ दिया हमने. अच्छा यहाँ पे हम हॉर्स कार्गो में हम सामान रख सकते हैं अपना निकाल के हॉर्स पे. ठीक है चलो अब चलते हैं जॉन के पास. जॉन हमारे फिकर मत कर. क्या व्यू है यार. चमक रही है बर्फ. जबरदस्त. कहाँ जाके फंस गया जॉन यार. You sure about this? ओहो हो हो यहाँ से गिर गए ना भाई. हड्डियां मिली मिलेंगी यहाँ पर. Stamina is displayed in the lower left corner. The outer bar depletes when you run. Jump or climb. The level of inner core influences how quickly your stamina refills. Okay, हमारा stamina low हो रहा है काफी.
बता रहे हैं हमको. Watch your head here. क्राउच कर लेते हैं हम यहाँ पर. पहाड़ी आ गई यहाँ पर. Okay, from here. बहुत ही जबरदस्त ग्राफिक्स हैं यार इस गेम के. मजा ही आ गया. स्टैमिना कोर एम्प्टी हो गया हमारा यार. मूवमेंट ऑफ स्पीड विल बी लिमिटेड. चलो चल के देखते हैं पहले क्या होता है. भाग नहीं पा रहे हैं हम यार. कुछ खाना पड़ेगा. क्लासिक ओट केक्स ये खा के देखते हैं कुछ हुआ क्या. अरे इससे तो हमारे हमारी हेल्थ बढ़ गई है. हमें स्टैमिना बढ़ाना था, हमने हेल्थ बढ़ा दी है. अब हमें स्टैमिना खाना पड़ेगा दोबारा से. स्टैमिना के लिए कुछ खाना पड़ेगा. पहले इन पहाड़ियों पे चढ़ लेते हैं जरा हम यार. अरे भाग तो रहा था यार हमारा बंदा. अब नहीं भाग रहा. अब हमें कुछ खाना पड़ेगा यार. यहाँ से बेक्ड बीन्स ले लेते हैं हम या कैंड स्वीट कॉर्न ले. मॉडरेटली रिस्टोर्स हेल्थ कोर. ओके अच्छा जी ठीक है. किडनी बीन्स लेते हैं हम यार. किडनी बीन्स बहुत सही. किडनी बीन्स हमारा स्टैमिना जो है मोर देन 50% हो गया. सही. हमको खाने के लिए हमेशा कुछ ना कुछ रखना पड़ेगा यार. तो बहुत ही डिफिकल्ट गेम है. बहुत जल्दी स्टैमिना हमारा कम हो गया. इतनी जल्दी अगर हमारा स्टैमिना कम होगा तो फिर हमको तो मतलब मुश्किल हो जाएगी किसी भी मिशन में. जॉन मिल गया यार हमें. चलो चलो फटाफट चलो भाई. जॉन बाबा मिल गए हमें. हैवियर ने ढूंढ लिया भाई. ही इज डाउन देयर ओवर हियर. ये बैठा हुआ जॉन. अरे भाई दिस क्वाइट अ स्क्रैच यू गॉट देयर. ओहो नेवर थॉट आईड से दिस बट इट्स गुड टू सी यू आर्थर मॉर्गन. पूरी तरीके से हर्ट है यार ये. यू डोंट लुक सो गुड. आई डोंट फील टू गुड नीदर. आई एम फ्रीजिंग. Don't die just yet, cowboy. Come on, compadre. चल भाई उठा लिया हमने जॉन को. अब चल रहे हैं. कितना मुश्किल होता होगा यार ऐसे मतलब रेस्क्यू करना किसी को. इतनी दूर चल के आए इतने बर्फीले तूफान में और अब वापस लेके जा रहे हैं. ओहो आई कैंट इवन इमेजिन यार. 1899 उफ. भेड़िया आ गए यहाँ पर. बर्फीली तूफानों में भेड़िए ले भाई. इसने दे दिया हैवियर को. शॉटगन निकाल ली है आर्थर ने. Keep the wolves away from Javier and John. Okay. L2 to lock on the animals and press this to attract attention. Get away from us. Get back. Achcha. Draw them off us, Arthur. Draw. Oh, ye kya kar raha? Jump kyun kar raha hai, bhai? Arey, wo pahunch gaya uske paas, yar. Arey, ba. Arey, ba. Ye le. Arey, nahi lagi, yar. यस. अरे भाई ये तो बहुत ही जबरदस्त भेड़िए हैं यार. छोड़ ही नहीं रहे. मार दिया सबको. लेट्स गेट गोइंग बिफोर एनी मोर ऑफ दीज बास्टर्ड शो अप. ओके भागो भागो यहाँ से. भेड़िए बहुत खतरनाक है भाई. चलो हमने अपने घोड़े को भी रिफिल कर लिया था. अब फटाफट इसको भगा लेते हैं यहाँ से. अब भाग लेते हैं. You'll be fine. It's just like a dog bite. Dog bite. You know, fella,
वुल्फ्स ने इन्हें काट लिया है, वुल्फ ने जॉन को काट लिया है यार। You ain't gonna die. Not yet. More coming down the hill. More coming down. Kill the wolf. और ये आ रहे हैं यार यहाँ से। ये good shot. ये गया। और आ रहे हैं यार। और कितने हैं भाई? चलो। अच्छा हुआ हमने शॉटगन ले ली थी, मार दिया हमने सबको। You see any more Arthur? Don't think so. चलो भाई। You still with us, Marston? Just about. You're gonna be okay. Press L1 to put away any cube weapon. Okay. Thanks. Coming for me. Of course. That bullet in Blackwater, now this. You had a hell of a time. Blackwater में इनको लगता है गड़बड़ हुई थी, इन लोगों के साथ इनकी फाइटिंग हुई थी, तभी ये भाग के यहाँ पे आ गए। You should ride in water for a bit, try to lose the scent. Don't want to leave a trail. अच्छा जी, पानी में जाने से जो इनकी सेंट है वो चली जाएगी, तो भेड़िए जो हैं इनको पीछा नहीं करेंगे इनका। ये सब होता था क्या पहले? सही। घुमा गए अब यार मैं भाई। Let's push hard. Let's get back. See those buildings up ahead, John? That's where we are camped. Nearly there. चलो भाई, पहुंच गए हम लोग। What an episode, man. कहां जाकर के हम जॉन को लेकर के आए? कोई है तो आ जाओ भाई, जॉन की हेल्प कर दो। अरे कर दो भाई, कौन है? कोई भी नहीं निकल रहा, यहाँ तो सब अंदर है। चलो आ गए, एबिगेल आ गई। बहुत खुश हो गई जॉन को जिंदा देख करके। लेट्स गेट यू वार्म। हीरोइक काम कर दिया दोनों ने भाई। थैंक यू। एनी अदर लॉस्ट मेडन्स नीड सेविंग? नॉट टुडे। Have you and Dutch talked about how we're going to get out of this? I was just discussing with Herr Strauss when the weather breaks. I suppose we'll have to keep heading east. East? Into all that? अब ये लोग decide कर रहे हैं इनको कहाँ जाना है। I know. East में जाना है, west में जाना है। Come on, Herr Strauss, let's get warm. Thank you, Mr. Mogi. चलो ये discussion तो चलता रहेगा, थोड़ा rest कर लेते हैं अब। जबरदस्त, मजा ही आ गया। तो गाइज, आज के एपिसोड में बस इतना ही। मुझे तो बहुत मज़ा आया ये गेम खेलने में। आपको कैसा लगा आप भी कमेंट्स में लिख के बताइए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। बेल आइकन को दबाना मत भूलिए गाइज। आर्थर और उसके नेक्स्ट एक्सप्लॉइट्स में आपसे फिर मिलेंगे। अभी हम अपनी गेम सेव कर लेते हैं। सेव करके हम आर्थर में आ जाते हैं। थोड़ा हम ये फीचर को भी देख लेते हैं। यहाँ पे हमको पूरा इन्होंने इसके फीचर दे दिया है, जनरल हेल्थ, स्टेमिना, कितना टाइम है कोर को रिमेनने में। अच्छा, ये सब फीचर भी दे दिया इन्होंने, कितने मिनट्स बाद हमको रिफिल करना पड़ेगा। ये बहुत ही अच्छा फीचर दिया है इन्होंने, अदरवाइज हम तो कंफ्यूज ही हो जाते। ओके, अरे वाह जबरदस्त, हमारे घोड़े के स्टैट्स भी दिए हैं इन्होंने। स्टैट्स हम कब बढ़ा सकते हैं, कब कम कर सकते हैं, हेल्थ, स्टेमिना, क्लीनलीनेस, बहुत कुछ दिया है इन्होंने गाइस। बहुत ही मजेदार गेम लगी मुझे ये। चैप्टर वन में क्या हो रहा है वो इन्होंने समरी में दे दिया है हमें। अरे वाह, ये तो जबरदस्त है यार, सब कुछ तो ऑलरेडी दे दिया इन लोगों ने। ये सब हमारे चैलेंजेस हैं जो हम बाद में कर सकते हैं। तो गाइस, अभी तक के लिए इतना ही। याद करके सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं और अच्छे अच्छे वीडियोस आपके सामने बना सकूं। सो गाइस, द नाइल्स कम साइनिंग ऑफ।